हाय फ्रेंड्स। अब सर्दी का मौसम आ रहा है और बच्चे और बड़े सबको सर्दी खांसी ज़ुकाम हो रही है, जिसके लिए हम ये काढ़ा बनाएंगे। ये बहुत ही फ़ायदेमंद काढ़ा है, जिसके लिए मैंने लिया है तुलसी के कुछ पत्ते, 2 मैंने तेज पत्ते लिए हैं, अदरक लिया है, अदरक के को मैंने छोटे छोटे टुकड़े में कर लिया है, और मैंने लिया है 3 लौंग, 2 दालचीनी के टुकड़े, हल्दी पाउडर हाफ़ टी स्पून, अजवाइन हाफ़ टी स्पून, काला नमक हाफ़ टी स्पून, काली मिर्च पाउडर हाफ़ टी स्पून। इन सब चीज़ों को हम 2 ग्लास पानी में डाल देंगे और अच्छे से इसे उबालेंगे। गैस की फ्लेम को हम ऑन कर देते हैं और ये हम दिन भर के लिए बना रहे हैं। इसे हम दिन भर लेंगे। इससे सर्दी खांसी ज़ुकाम किसी तरह की भी इन्फेक्शन सब दूर हो जाती है। 1 से 2 बार आप लें और आपको खुद ही फ़र्क महसूस होगा। एक ही दिन में सर्दी खांसी ज़ुकाम बलगम सब कुछ ख़त्म हो जाता है। मैं यही यूज़ करती हूँ और अपने बच्चे को भी देती हूँ। तो आप भी ये काढ़ा बनाएं और पिएं और फ़ायदा देखें। अच्छा, तो इसे बॉईल करेंगे इतनी देर, जब तक बॉईल करना है जब तक कि इसका कलर ना आ जाए अच्छे से। अच्छा, तो मैंने इसमें अदरक के टुकड़े यूज़ किए हैं, तेज पत्ते, तुलसी के पत्ते, अजवाइन, काला नमक, काली मिर्च, हल्दी और दालचीनी के टुकड़े। मैंने सब कुछ यूज़ किए हैं, जो सब कुछ सर्दी के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। आपको इसे लेना कैसे, आपको इसे 3 टाइम लेना है और हल्का गर्म आप लें। आपको 1 दिन में ही फ़र्क महसूस होगा। आपकी सर्दी खांसी बलगम सब दूर हो जाएगी। ये दिन भर में हम 3 टाइम लेंगे। आप खुद ही इसका सर्दी खांसी ज़ुकाम में आप खुद ही आपको फ़र्क पता चल जाएगा 1 दिन के ही इस्तेमाल से। ये बहुत ही फ़ायदेमंद है। आप भी इसे इस्तेमाल करें। और आपको अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट्स करें। बाय बाय।